जंग के बीच में बारूदी मदद के लिए ज़ेलेंस्की ब्रिटेन पहुंच चुके हैं। किंग चार्ल्स से उनकी मुलाकात हुई है और ऋषि सुनक से भी उनकी मुलाकात हुई है। ब्रिटिश संसद को उन्होंने संबोधित भी किया। और अब दावा यह किया जा रहा है कि ब्रिटेन से यूक्रेन को आसमानी कवच मिलेगा, जो यूक्रेन को पुतिन के ताबड़तोड़ हमलों से बचाएगा। महायुद्ध में अमेरिका के बाद जिसने जेलेंस्की के कंधों को मजबूत किया वो है ब्रिटेन। कभी घातक टैंक, कभी एयर डिफेंस सिस्टम, कभी हॉविट्जर तो कभी अत्याधुनिक गन। हर तरह से ब्रिटेन यूक्रेन का साथ दे रहा है। और एक बार फिर अपनी कुछ मांगों के साथ जेलेंस्की ब्रिटेन पहुंचे। ये दक्षिण पश्चिम इंग्लैंड में ब्रिटिश सेना का एक सैन्य अड्डा है। ऋषि सुनक हैं, वोलोदिमीर जेलेंस्की हैं और दोनों देशों के उच्च सैन्य अधिकारी। और सामने खड़े हैं घातक चैलेंजर 2 टैंक, जिसकी मांग जेलेंस्की जंग शुरू होने के बाद से लगातार कर रहे थे, जिसे ऋषि सुनक ने पूरा भी किया। और अब यूक्रेनी सैनिकों को इसका दम दिखाने के लिए तैयार किया जा रहा है। ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने जेलेंस्की से वादा किया है कि ब्रिटेन हमेशा यूक्रेन की मदद के लिए खड़ा रहेगा। उनकी सरकार सैन्य उपकरणों की सप्लाई में और तेजी लाएगी ताकि जेलेंस्की के जाबाजों का जोश मैदान में हाई रहे। And Volodymyr, your visit here today underlines our two countries' close and enduring friendship. We will always be by your side, your staunch and unwavering friends. We both know the people of Ukraine's incredible strength and inspiring bravery will ultimately defeat tyranny. That is why we are training and arming them with the equipment they need to push back Russian forces. And as I said to you earlier today, we are also accelerating the delivery of our equipment, the equipment of our allies, to ensure that it reaches your front line in coming days and weeks, not months or years. ब्रिटेन ने हथियारों और उपकरणों के रूप में यूक्रेन को करीब $2.5 बिलियन की राशि अतिरिक्त भेजी है। सुनक ने साफ कर दिया है कि जेलेंस्की को जिस हथियार की जरूरत होगी, ब्रिटेन का बारूदी गोदाम उसके लिए हाजिर होगा। ब्रिटेन 10,000 से ज्यादा यूक्रेनी सैनिकों को ट्रेनिंग दे रहा है और दावा है कि इस साल वो 20,000 सैनिकों को ट्रेन करेगा। And I'm pleased that today we have agreed that we will expand our training program. A program that has trained 10,000 troops in the last 6 months alone, to your Marines and fighter jet pilots, ensuring the armed forces of Ukraine are able to defend their country for generations to come. We must arm Ukraine in the short term, but we must bolster Ukraine for the long term. Your country cannot be left vulnerable to attack ever again. जेलेंस्की ने ब्रिटिश पीएम के सामने लड़ाकू विमानों पर भी जोर दिया। जेलेंस्की ने कहा कि यूक्रेन को हर तरह की सप्लाई की जरूरत है, जिसमें न केवल गोला बारूद है बल्कि फाइटर जेट्स हैं और लंबी दूरी की मिसाइल भी शामिल हैं। I trust this symbol will help us for our next coalition of the planes, and I appeal to you and the world with simple and yet most important words. Combat aircrafts for Ukraine, wings for freedom. अपनी इस यात्रा के दौरान जेलेंस्की ने किंग चार्ल्स से मुलाकात की, ब्रिटिश संसद में सांसदों को संबोधित किया और स्पीकर को एक यूक्रेनी पायलट का हेलमेट भी भेंट किया, जो यूक्रेनी सैनिकों के हौसले को दिखाता है, उनकी जंग में हिम्मत को बयां करता है। I will explain. It's the helmet of a real Ukrainian pilot. He is one of our most successful aces, and he's one of our kings. And the writing on the helmet reads, "We have freedom, give us wings to protect it." युद्ध को 1 साल होने जा रहा है। यूक्रेन के हथियारों का जखीरा नेटो के देश भर रहे हैं और जेलेंस्की के जांबाज दम भरकर लड़ रहे हैं। जेलेंस्की की जुबान पर जिस हथियार का जिक्र होता,
जिस हथियार की जवानों को जरूरत होती, यूक्रेन जो हथियार मांगता उसे सप्लाई किया जाता है। ब्रिटेन में जेलेंस्की का आना, ऋषि सुनक से मिलना, किंग्स चार्ल्स का हर जरूरत को पूरा करने का दावा करना, ये जेलेंस्की को युद्ध में कई मोर्चों पर ताकत देगा।